कबीरा जब हम पैदा हुए जग हंसे हम रोए ऐसी करनी कर चलो हम हंसे जग हमारे संत कबीर भाई जी कहते हैं बच्चे जब जन्म लेते हैं तो उस समय रोते हैं, घर वाले परिवार वाले खुश होते हैं, हंसते हैं और बच्चे रोते हैं। लेकिन ठीक इसका उल्टा अगर जीवन में करेंगे तो जीवन रसमय हो जाएगा।